दोस्तों, साउथ अफ्रीका ने टीम इंडिया को पहले टेस्ट मैच में शिकस्त दे दी है। कोलकाता के ईडन गार्डन्स में ये पहला मैच खेला जा रहा था, जहां साउथ अफ्रीका ने टीम इंडिया को धूल चटा दी है। इंडिया को बड़ी बदतरीन शिकस्त हुई है। टीम इंडिया जो ऑलराउंडर्स के बलबूते पे ये मैच खेल रही थी, बहुत ज़्यादा ऑलराउंडर्स खिला दिए थे। टीम इंडिया ने 4 ऑलराउंडर्स खिला दिए थे। अक्षर पटेल भी खेल रहे थे, जडेजा भी खेल रहे हैं, वशिंगटन सुंदर भी खेल रहे हैं। तीन तीन स्पिन बॉलर्स जो कि रिलेटिवली अगर आप देखें तो एक जैसे बॉलर हैं, एक जैसी बैटिंग करते हैं, उन तीनों को मैदान में उतार दिया था टीम इंडिया ने। जबकि सिर्फ 4 प्रॉपर बैट्समैनों के साथ टीम इंडिया ये मैच खेल रही थी। ये स्ट्रेटजी टीम इंडिया की बिल्कुल नाकाम हुई है। ये गलतियां पाकिस्तान भी करता रहा है, और जिसकी वजह से पाकिस्तान छोटी टीमों के अगेंस्ट तो जीत जाता है, लेकिन जहां बड़ी टीम आपके मुकाबले में आती है, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, वहां आप इस स्ट्रेटजी के साथ आप नहीं जा सकते। जब तक आप प्रॉपर जो प्लेइंग 11 में 5 बैट्समैन, एक विकेट कीपर, एक ऑलराउंडर, 4 फास्ट बॉलर, इनके साथ आप नहीं उतरेंगे तो आप बड़ी टीम्स के अगेंस्ट compete नहीं कर सकते। आपने अगर बड़ी टीम्स के साथ compete करना है, उनको शिकस्त देनी है, तो आपको प्रॉपर प्लेइंग 11 खिलानी पड़ेगी। आपको इन ऑलराउंडर्स के ऊपर रिलाई नहीं करना पड़ेगा। पाकिस्तान भी इसी तरह की गलतियां करता रहा है। नवाज भी खेलेगा, फ़हीम अशरफ भी खेलेगा, साइम अयूब भी खेलेगा, खुशदिल शाह भी खेलेगा, तो फिर पाकिस्तान भी बड़ी टीम्स के अगेंस्ट हारता है। इसी तरह यही गलती टीम इंडिया ने की है। और क्या कैप्टनसी है बवूमा की। पूरे मैच के अंदर सिर्फ एक निफ सेंचुरी हुई है, वो बवूमा की हुई है। बवूमा ने निफ सेंचुरी बनाई है। इसके अलावा कोई बैट्समैन मैच के अंदर 50 नहीं बना सका। बवूमा ने 50 बनाई है। और बवूमा नाकाबिले शिकस्त रहे हैं। जब से वो कैप्टन बने हैं, अभी तक एक टेस्ट मैच भी नहीं हारे। तो इंडिया के अंदर भी उन्होंने ये रिकॉर्ड अपना कायम रखा है। हालांकि इंडिया के अंदर तो जो टीम आती है, इंडिया वाले उसको हरा देते हैं। इंडिया की बहुत बड़ी टीम है, दो दो टीमें इंडिया की बन जाती हैं। लेकिन टेस्ट क्रिकेट के अंदर बवूमा ने जो आज इंडिया के साथ किया है, बवूमा नाकाबिले शिकस्त हैं। 11 मैचेस में कैप्टनसी कर चुके हैं, 10 मैचेस जीत चुके हैं, एक मैच ड्रा हुआ है। बवूमा की कैप्टनसी सबसे बड़ी राज है बवूमा और साउथ अफ्रीका के लिए, कि साउथ अफ्रीका मुसलसल जीतती आ रही है। और सिर्फ एक टेस्ट मैच उन्होंने पाकिस्तान में हारा है, उसके अंदर बवूमा कैप्टन नहीं थे, बवूमा इंजर्ड थे, टीम के साथ नहीं थे। सो वो एक टेस्ट मैच साउथ अफ्रीका ने हारा है। उसके अलावा वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप भी जीती है साउथ अफ्रीका ने। और अब इंडिया के अंदर गई है साउथ अफ्रीका, वहां पे साउथ अफ्रीका की फुल फ्लैश टीम है। बेस्ट टीम खेल रही है साउथ अफ्रीका की। महाराज भी खेल रहा है, और रबाडा भी है, और बवूमा भी है। तमाम प्लेयर्स साउथ अफ्रीका के अब टीम में आ गए। और क्या मैच खेला है साउथ अफ्रीका ने। पहली इनिंग्स में बुमराह ने 5 विकेट लिया था। बुमराह ने बहुत ज़्यादा नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल भी किया था, और बहुत बुरे अल्फाज का मुजाहिदा किया था बवूमा के बारे में। और लग रहा था कि इंडिया बआसानी मैच जीत जाएगा, बाजी ले जाएगा इंडिया। लेकिन क्योंकि इंडिया ने गलत स्ट्रेटजी अपनाई, जो जो कि पाकिस्तान भी माजी में ऐसी गलतियां करता रहा और हारता रहा, वही स्ट्रेटजी आज इंडिया ने अपनाई। ऑलराउंडर्स बहुत ज़्यादा खिला दिए इस मैच के अंदर। पहले टेस्ट मैच में ईडन गार्डन में इंडिया 15 साल के बाद ये मैच हारा है ईडन गार्डन में। ईडन गार्डन में तारीख है, इंडिया सबसे ज़्यादा टेस्ट मैच खेला है, और उसी ईडन गार्डन में आज शिकस्त हुई है। यहाँ पे पिच ऐसी बनाई गई थी कि हर बॉल टर्न कर रही है, सीधी सीधी भी आप फेंके तो वो भी टर्न कर रही है। पिच बिल्कुल ही लो लेवल की पिच बनाई गई थी। इस किस्म की पिच गली मोहल्ले की पिच लग रही थी इस किस्म की। तो ऐसी गैर मियारी पिच थी। पहली बात तो यह है कि गैर मियारी पिच थी। इस किस्म की पिच के ऊपर इंटरनेशनल क्रिकेट होना, ये एक अचंभे की बात है कि किस किस्म की पिच आपने इंटरनेशनल मैच के अंदर बना दी है। इंटरनेशनल मैच में आपको अच्छी पिच बनानी चाहिए, जहां फास्ट बॉलर, स्पिनर, बैट्समैन सबके लिए हेल्प हो। ये ना हो कि आपके अगर मीडियम पेसर भी आके बॉल को फेंके तो वो भी फुट फुट टर्न हो। इस तरह की पिचेस नहीं बनानी चाहिए, गैर मियारी पिच है। इस पिच को तो पहले तो आईसीसी को डीमेरिट पॉइंट देने चाहिए कि ये इस किस्म की पिच बनाई है। ईडन गार्डन के अंदर ग्राउंड को डीमेरिट पॉइंट दिए जाएं, आईसीसी को एक्शन लेना चाहिए। दूसरा, बीसीसीआई को भी हिदायत करनी चाहिए कि भाई इस किस्म की पिचेस आप इंटरनेशनल मैचेस के अंदर नहीं बना सकते। दोनों टीम्स को हेल्प हो, हर खिलाड़ी को हेल्प हो। बाकी दूसरी टीम या बाकी फास्ट बॉलर्स भी तो खेलने के लिए आए हुए हैं, बैट्समैन भी तो खेलने के लिए आए हुए हैं। तो बैट्समैनों के हेल्प के लिए भी पिच के अंदर कुछ होना चाहिए
3-4 दिन तो मैच चले, ये दूसरे दिन में ही मैच खत्म हो जाते हैं, तीसरे दिन में मैच खत्म हो जाते हैं। इंडिया के अंदर मैक्सिमम 3 दिन मैच चलता है। पिच भी, यहाँ पिच का भी हमें क्रिटिसाइज करना बनता है, पिच को के ऊपर या इंडियन क्रिकेट बोर्ड के ऊपर कि गैर म्यारी पिच बनाई गई। दूसरा, जो ऑलराउंडर ज़्यादा खिला दिए गए, बैट्समैन सिर्फ 4 प्रॉपर बैट्समैन खिलाए गए, उसमें शुभमन गिल आपके इंजर्ड हो गए। शुभमन गिल इंजर्ड होके गए, रिप्लेसमेंट उसमें नहीं मिल सकती। से आईसीसी का ये रूल भी एक जो है, इस रूल को भी कहा जाएगा कि ये रूल सही नहीं है। आईसीसी का रूल है कि कंकशन होती है या हेलमेट, जिसको हम कहते हैं हेलमेट पे बाल लग गई, तो उसमें आईसीसी रिप्लेसमेंट दे देता है। लेकिन इतनी बड़ी इंजरी हो जाती है, जो शुभमन गिल को इंजरी हुई है या क्रिस वोक्स को भी इंजरी हुई थी, कंधा उतर गया था उनका, उसके अंदर रिप्लेसमेंट नहीं दी जाती। तो ये भी आईसीसी को लुक बैक करना होगा इन रूल्स के ऊपर कि अगर कोई खिलाड़ी, कोई प्रॉपर बैट्समैन इंजर्ड हुआ है तो उसकी रिप्लेसमेंट होनी चाहिए। कोई आप ऐसा कर लें कि अगर बैट्समैन इंजर्ड हुआ है तो उसकी जगह बैट्समैन खिलाएं, बॉलर इंजर्ड हुआ है तो उसकी जगह बॉलर आए, ऑलराउंडर इंजर्ड हुआ है तो उसकी जगह ऑलराउंडर आए। सो किसी किस्म का रूल आईसीसी को बनाना होगा कि रिप्लेसमेंट की इजाज़त देनी होगी। आपने कंकशन में तो इजाज़त दी है कि आप हेलमेट पे बाल लग जाए तो उसमें आपको रिप्लेसमेंट मिल जाती है। इस किस्म की बड़ी इंजरीज में भी आप रिप्लेसमेंट दें कि कोई अगर किसी प्लेयर को बड़े मैच में बड़ी इंजरी हो जाती है तो उसमें भी रिप्लेसमेंट दी जाए। ये आप ऐसे तो नहीं हो सकता कि ये कोई ऐसी इंजरी हो कि ये पहले से चली आ रही हो, मैच फिर भी खिला दिया उसके बावजूद इंजर्ड हुए। एक फिट प्लेयर थे शुभमन गिल, फिट 100% फिट प्लेयर थे शुभमन गिल, वो इंजर्ड हुए तो उनकी जगह रिप्लेसमेंट मिलनी चाहिए। अगर कंकशन में रिप्लेसमेंट मिल सकती है तो इस तरह की कंडीशन में भी रिप्लेसमेंट मिलनी चाहिए। आईसीसी को अपने जो रूल्स हैं, लॉज हैं, उनके ऊपर दोबारा से नज़रसानी करनी चाहिए और रिप्लेसमेंट की इजाज़त देनी चाहिए। तो इंडिया, मेन जो इंडिया की हारने की वजह है वो यही है कि इंडिया बहुत ज़्यादा ऑलराउंडर्स के साथ चला गया। 1 से 2 बैट्समैन और खिलाने चाहिए थे इंडिया को, सरफराज हो गए, करुण नायर हो गए। इंडिया के डोमेस्टिक में बड़े बड़े रन्स हो रहे हैं, बड़े बड़े प्लेयर्स रन्स कर रहे हैं, तो उनको यहाँ पे खिलाया जाना चाहिए था, इंडक्ट किया जाना चाहिए था। आप 1 या 2 ऑलराउंडर के साथ चले जाते, वाशिंगटन सुंदर को खिला लेते, जडेजा को, अक्षर पटेल को खिलाने की यहाँ ज़रूरत नहीं थी। ये कोई T20 मैच या अफगानिस्तान के साथ तो मैच चल नहीं रहा आपका। आपका ये मैच साउथ अफ्रीका, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन है साउथ अफ्रीका, उनके साथ यहाँ मैच चल रहा था। ये एक फ़ैसला साउथ इंडिया ने बहुत गलत लिया, जिसकी वजह से इंडिया ये मैच हारा है। इंडिया के मैच हारने की मेन रीज़न सिर्फ़ और सिर्फ उनका ज़्यादा रिलाई जो है वो ऑलराउंडर्स के ऊपर करना है, इसी वजह से इंडिया ये मैच हारा है।